हर एवरेज स्टूडेंट किसी न किसी रूप में जीनियस होता है, लेकिन उसके जीवन में समाज के ताने और एक दो छोटी मोटी सफलताएं उसके कॉन्फिडेंस को इतना डिगा देती हैं कि वो खुद पे कभी भरोसा कर ही नहीं पाता। औसत लोगों में जो धैर्य और हार्डवर्क करने की क्षमता है वो किसी मस्तिष्क में नहीं है। इसलिए खुद पे खुद के लिए भरोसा रखिए।